मैं घर जाता नहीं के क्या देखा? ऋषि देखो इधर, ऋषि इधर देखो, इधर इधर देखो, वहीं खड़े हो गए, इधर देखो, पापा की तरफ देखो। उसके साथ फिर आपकी फोटो आएगी, पापा की तरफ देखो। ये देखो बोतल कितनी बड़ी है। हाय गाइस, बाय बोलो, बाय। दोबारा कुछ बच्चा में उधर चले का आप लेके सही। हाँ हाँ हाँ, इनके पंख ले लूं। पंख लेके क्या करोगे? मम्मी को दिखाऊंगी, मम्मी सुनो तो नहीं बोल बा। ये देखिए भाइयों, मगरमच्छ चिड़िया, हम लोग चिड़ियाघर घूमने आए हैं। थोड़ा सा इंतजार करिए। ऐसे बोलो, बना नहीं हो। ये कछुआ घर है, हम लोग चिड़ियाघर में आए हुए हैं। तो पानी पीने का खिंचने का फायदा है? ये देखा यही पर तो धुंधला धुंधला कर लो।
पड़ा पक्षी का नाम तो हमें याद नहीं, आप गूगल पर सर्च करके देख लीजिए। देखिए इसको वापस भेजने को आ रहे हैं अभी। इतना जल्दी एक्स्ट्रा टाइम लगता है। चलो अंदर आना मना है।